सिंबल्स बिलोंग टू टाओ, बिकॉज टाओ क्या है, टाओ वो सारा सेट्स है जो टेप पर रिटन है. एंड ऑब्वियसली दिस ब्लैंक सिंबल बी इज ऑल्सो रिटन ऑन दी टेप. राइट, नाउ गॉट दिस इक्वेशन. वॉट डू वी मीन बाय ब्लैंक सिंबल? नाउ हियर, नाउ इन द लास्ट सब टपल, दिस इज द सेवेंथ टपल, इट इज द ट्रांजिशन फंक्शन. विच इज, वॉट इज द ट्रांजिशन फंक्शन? कैपिटल क्यू क्रॉस सिग्मा, देन वी गो टू कैपिटल क्यू क्रॉस टाओ और क्रॉस एल कॉमा आर. वॉट डज दिस मीन्स? हमने क्यू स्टेट पे गए, इनपुट अल्फाबेट रीड किया, और उससे क्या ट्रांजेक्शन हुआ, कोई ट्रांजेक्शन क्या हुआ, न्यू स्टेट कोई ट्रांजेक्शन हुआ, और हमने टाओ मतलब मैंडेटरी एक राइट किया, और उसके बाद आइधर हम लेफ्ट मुड़े या राइट मुड़े. गॉट माई पॉइंट? नाउ हाउ, नाउ देर इज एन अनदर वे टू डिफाइन दिस ट्रांजेक्शन फंक्शन. लेट अस सी व्हाट इज इट. नाउ वी कैन से द सेम लाइन, प्लीज राइट डाउन. ऑन स्टेट क्यू taking symbol sigma, now we can also write, now what is another definition, now we can also write this sigma as tau, because tau has, tau mein kya hai, ye to hai hai na, ye wale elements to the hi, and also the other written symbols too, therefore we can redefine it as transition function. On reaching to the state Q, on reaching state Q, and on reading the input tape symbol, I go to another state Q, another or new state Q, and then I write. As I know that write is mandatory, I write on the tape, and then we cannot halt the machine. Important, we cannot halt the machine. Halt मतलब रोक नहीं सकते. Either I can move to left or I can move to right. So on input state Q, and we will read tau. Now that means हम वो read करेंगे जो input string में दिया हुआ है, एंड आई मीन ऑन द क्वेश्चन, आई मीन जो क्वेश्चन में दिया हुआ है, या वी कैन ऑल्सो रीड द प्रोसेस्ड सिंबल जो हमने राइट किया है. ठीक है, अब इस टाउ में क्या है, या तो इनपुट अल्फाबेट आ जाएगा या हमारे प्रोसेस सिंबल जो मैंने सपोज करो पहले कभी राइट करे थे वो आ जाएगा. तो देयरफॉर द ट्रांजिशन फंक्शन नाउ इज क्यू इनटू टाउ new state q into tau into left, either I go to left or right. This is an important thing to note. Okay, write it down. Now let us move further. And then state will change. Now see what I've written. Tau after reading, let me tell you if you remember that there was a skip operation in pushdown automata, मतलब हमने उस सिंबल को स्किप कर दिया. ठीक है, जब स्टैक में था स्किप करे, तो यहाँ पर हम स्किप ऑपरेशन कैसे करेंगे? सपोज करो ये रीडिंग राइट हेड है, हमने ए को रीड किया, अब हमें ए को स्किप करना है, बट हमें पता है कि राइटिंग तो मैंडेटरी है कि इसको तो राइट करना ही है. तो व्हाट वी विल डू, सी अगेन हमारा रीडिंग राइट हेड गया इधर, एंड देयर वाज अ सिंबल ए. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू रीड करा, नाउ वी हैव टू राइट दिस, और हमें स्किप करना है, मतलब कोई नया सिंबल नहीं करना. व्हाट आई विल डू, आई विल कैंसिल दिस एंड रिप्लेस इट विद ए. सिंबल तो वही रहा, स्किप ऑपरेशन भी हो गया, और हमारा जो राइट करना मैंडेटरी था वो वाली कंडीशन भी सैटिस्फाई हो गई. गॉट माय पॉइंट. देयरफॉर दैट इज द मीनिंग ऑफ लेफ्ट. आइदर देन द मशीन विल आइदर गो टू द लेफ्ट साइड
or to the right side. Now remember that in finite automata and in push down automata, the machine always went towards right. Another change, always went towards right. But here the machine will also go for either for left or for right. This is the another major change. See, I have mentioned this is the another major change that is called as direction of move, either left or right. Therefore, remember in finite automata and in push down automata, we were allowed to move only right, but in Turing machine we can either move to left or right. This is important and move is mandatory. Please make a note of it that the move is mandatory. Now let us, okay, now we are done with the Turing machine, the definition of Turing machine, the abstract model of Turing machine. Now let us complete it. See, Turing machine, it consists of, let us summarize, it consists of 7 tuples. The tuples were sigma, capital Q, Q naught, capital F, tau, blank symbol and transition. Got it? Now what, and the second thing, the tape length is infinite, either it is infinite, it is endless, and the empty cells were covered by what symbols? The blank symbols. Now another important change, the move will be either right or either left, right? And also the input tape does not only contain the input symbols that were given in the questions, it also contain our writing symbols also that we are processing. That is, input tapes consist of sigma plus another symbols that we are writing onto the tape. And another important change, what was it? It was the header now can move to either right or to the left. So that is why this machine is so powerful and it is called as Turing machine. I won't take much of your time. There is a few things that to be recalled. Then I will start, simply start with the numerical portion of the Turing machine. See, now there are many ways to represent this Turing machine. The one I showed in the diagram was called as the standard model of machine. That is the standard model concept. Let me again show you. This is the स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ द ट्यूरिंग मशीन. दैट इज वी हैव द इनपुट टेप, इसी में मेमरी है, इसी में राइट करना है, इसी में सब कुछ करना है. दिस इज द रीड एंड राइटिंग हेड, दिस इज द फाइनाइट कंट्रोल यूनिट. नाउ देर आर अनदर वर्जन ऑफ ट्यूरिंग मशीन. वन कैन बी पुश डाउन ऑटोमेटा प्लस वन स्टैक इज वॉट विल दिस विल बी इक्वलेंट टू वॉट इट इज दिस विल बी इक्वलेंट टू द ट्यूरिंग मशीन. देन द अनदर वर्जन इज फाइनाइट ऑटोमेटा प्लस टू स्टैक्स. समझ आ रहा है? जिसने भैया ये दो पढ़े हैं चैप्टर्स उनको ये सब क्लियर हो जाएगा. पुश डाउन ऑटोमेटा प्लस वन स्टैक एंड फाइनाइट ऑटोमेटा प्लस टू स्टैक. दिस इज दीज मॉडल्स आर इक्विवेलेंट टू दी स्टैंडर्ड ट्यूरिंग मशीन्स. बट इन एग्जामिनेशन एंड एज द प्रोसेसिंग इज रियली ईजियर ऑन द स्टैंडर्ड मॉडल, दैट इज वाई वी आर यूजिंग स्टैंडर्ड मॉडल्स. बट यू शुड ऑल्सो नो दिस दैट it pushed on automata plus one stack is equal to what? Turing machine. And FA plus two stacks is equal to what? The Turing machine. Let me write it for you. Turing machine. Now, what we need is a standard model. Woman bata rahi hai, in exam, we will have only questions onto the standard model only. ठीक है, स्टैंडर्ड मॉडल पे क्वेश्चन आएगा. बट यस, यू कैन राइट डाउन दैट दीज आर दी वेज बाय विच ऑल्सो वी कैन रिप्रेजेंट दी ट्यूरिंग मशीन्स. नाउ अनदर थिंग, व्हाट इज दिस? इफ वी ऐड सर्टेन एसेसरीज और व्हाट वी कैन से इफ वी इंक्रीज द वर्जन ऑफ द ट्यूरिंग मशीन. फॉर एग्जाम्पल, देर इज अ सिंगल हेडर ऑन टू द स्टैंडर्ड ट्यूरिंग मशीन. बट इफ वी मेक मल्टी हेडर्स और we make a two dimensional or one dimensional Turing machines, then what will happen? These are called as the advanced
वर्जन्स ऑफ ट्यूरिंग मशीन. नाउ दीज बट इसमें क्या होगा, इसमें जो प्रॉब्लम आपको ट्यूरिंग मशीन मतलब दी जाएगी उससे क्या होगा कि द स्पीड विल चेंज, दैट इज द स्पीड टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम वुड इंक्रीज, द टाइम वुड डिक्रीज. बट ऐसा कुछ नहीं होगा, मतलब जो आपका स्टैंडर्ड ट्यूरिंग मशीन जो प्रॉब्लम सॉल्व करता है वो ही ये कर पाएंगे, बट येस इन द लेसर टाइम. एंड ऑल्सो द स्टैंडर्ड ट्यूरिंग मशीन जो प्रॉब्लम्स नहीं सॉल्व कर पाएगा वो ये वाली मशीन्स भी सॉल्व नहीं कर पाएंगी. द ओनली थिंग वन फिर अगेन एंड रिपीटिंग, इट विड ओनली एनहेंस द स्पीड बट नॉट द कंप्यूटेशनल पावर बट नॉट द कॉन्सेप्ट द लॉजिक्स ऑफ सॉल्विंग द प्रॉब्लम. ओके थैंक यू सो मच एंड नेक्स्ट वील बी सॉल्विंग सम न्यूमेरिकल्स ऑन टू द ट्यूरिंग मशीन सून.